आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हर तरह की परेशानियों से दूर रखे। आमीन सुम्मा आमीन। प्यारे भाइयों, इस वीडियो में मैं आपको हिचकी बंद करने का अमल बताऊँगा। तो इस अमल से इंशाल्लाह हिचकी फ़ौरन बंद हो जाएगी। तो ये अमल बताने से पहले आपसे मेरी गुज़ारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ घंटी वाले निशान को भी दबा दें। प्यारे भाइयों, जब हिचकी आना शुरू हो जाए तो आपने एक गिलास में पानी लेना है और इस पानी को आपने 3 सांसों में पीना है और हर सांस पर आपने 7 मरतबा या हफीज़ु पढ़ना है। इंशाअल्लाह हिचकी बंद हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी, इसलिए वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।